दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ब्लाइंड के लिए एक एक्सेसिबल गेम के बारे में, जो कि ब्लाइंड लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, एक्सेसिबल है। जी हाँ दोस्तों, गेम खेलने का भी अच्छा मज़ा भी आता है गेम खेलने में, और एक्सेसिबल गेम है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है ना। तो किस तरह खेला जाता है ये गेम, कैसा खेलना है इसे, आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों साथ ही साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना और अपने तमाम दोस्तों में शेयर कर देना। और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल आइकन कॉल पे सेट कर देना, ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए, आप वीडियो को वॉच कर सके। तो आज की इस वीडियो में हम ब्लाइंड के लिए एक गेम के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि एक ऑडियो गेम है। तो हम आज की इस वीडियो में उस गेम के बारे में जानेंगे, जो कि एक KTM ऐप है, उसके अंदर ये गेम अवेलेबल है। आपको ऐप का IP के हमारे व्हाट्सएप चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ से इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को, और हमारे चैनल स्पेशल टेक्नोलॉजी फॉर ब्लाइंड को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, ठीक है। तो व्हाट्सअप ग्रुप आप लोगों के लिए अबाउट पेज में अवेलेबल है, व्हाट्सअप चैनल भी आप लोगों के लिए अबाउट पेज में अवेलेबल है। तो मैं चलता हूँ KTM एप्लीकेशन के अंदर। Home screen, page 2, apps, play music. चलते हैं हम ऐप के अंदर। Samsung folder, Excel. Page 3 of 3. Smarten. Search phone, edit, voice, search, smart, Giant star, auto, caller name announcer, auto vocalizer, Smarten, KTM के अंदर चलते हैं हम। Smart, Giant, G2O, KTM. KTM के अंदर आ गए हम। अभी हम इसके कुछ फीचरों के बारे में बाद में बात करेंगे। अभी हम KTM. आज की इस वीडियो में गेम के बारे में बात करने वाले हैं इसके। KTM. Hello, welcome to. Not okay. ओके करेंगे हम। KTM. Features tab, entertainment tab, एंटरटेनमेंट टैब में चलेंगे हम। KTM. यहाँ पर आए। Cat flow, row 1. Videos, row 4. Random rest, lyrics finder. KTM games. KTM गेम पर क्लिक करेंगे। KTM. Gestures mind for the blind. Out. जस्टिस माइंड फॉर द ब्लाइंड गेम का नाम है, इस पर क्लिक करेंगे हम। देखिए गेम हमारा स्टार्ट हो रहा है अब। KTM. Web view. Welcome to Gesture mind. Enhanced accessible audio game. Web view. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Labels available. Additional options. Start new game. स्टार्ट न्यू गेम पर क्लिक करेंगे हम। Swipe up. Gesture mind. Enhanced. टॉक बैक को ऑफ Talk कर back देना है off. हमें। अब स्वाइप करेंगे हम। Swipe You up. missed. अरे टाइम लेफ्ट हो गया हमारा। Swipe You down. missed. स्वाइप डाउन करेंगे अब। Swipe down. डाउन करेंगे और Swipe forward. देखिए फॉरवर्ड बोले तो हमें राइट स्वाइप करना पड़ता है, Swipe forward. Score फिर 4.5. फॉरवर्ड स्वाइप करना है। Swipe backward. जैसे ये बोलता है हमको स्वाइप करते चलना है, बैकवर्ड करेंगे हम, Swipe down. मतलब लेफ़्ट साइड में डाउन करेंगे अब। Swipe up. 9. स्वाइप अप करेंगे, स्कोर 9 पर पहुंच गए हम। Swipe up. अप करेंगे और Swipe backward. 12. स्वाइप बैकवर्ड करेंगे, Swipe forward. फॉरवर्ड करेंगे, Swipe down. डाउन करेंगे, Swipe up. 16.5. अप करेंगे, Swipe forward. फॉरवर्ड करेंगे, Swipe up. अप करेंगे, Swipe down. 21. डाउन करेंगे। Swipe forward. स्कोर भी बोलते रहता है अपना ही। Swipe backward. 24. बैकवर्ड करेंगे, Swipe up. अप करेंगे, Swipe up. अप करेंगे, Swipe up. Score 28.5. स्वाइप अप करेंगे और Swipe up. अप करेंगे। Swipe backward. मतलब जो जो स्वाइप करने का बोलता है हमें वो स्वाइप करना पड़ता है। अप, Score 33. Swipe up. फिर स्वाइप अप करेंगे, Swipe down. 36. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe down. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe backward. स्वाइप बैकवर्ड, लेफ्ट राइट स्वाइप करेंगे, 40.5. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe up. स्वाइप अप करेंगे, Swipe forward. स्वाइप फॉरवर्ड यानी लेफ्ट साइड स्वाइप करेंगे, Swipe down. ये 45. राइट साइड सॉरी, स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe up. स्वाइप अप करेंगे, Swipe backward. Score बैकवर्ड यानी 48. लेफ्ट साइड, Swipe down.
स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe up. स्वाइप अप करेंगे, Swipe forward. स्वाइप फॉरवर्ड करेंगे, Swipe up. स्वाइप अप करेंगे, Swipe down. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe down. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe forward. स्वाइप फॉरवर्ड करेंगे, Swipe down. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe up. स्वाइप अप करेंगे, Swipe down. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe backward. स्वाइप बैकवर्ड करेंगे। Swipe down. Swipe up. 64 पर पहुंच गए हमारे इस पर। 69. बैकवर्ड करेंगे, Swipe down. डाउन करेंगे, Swipe backward. 72. बैकवर्ड करेंगे, Swipe backward. बैकवर्ड करेंगे, फिर से Swipe up. अप करेंगे, Swipe down. 76.5. डाउन करेंगे, Swipe up. अप करेंगे, Swipe up. अप करेंगे, Swipe Score backward. 81. Swipe backward. Swipe Score down. 84. Swipe 84 up. पर पहुंच गए दोस्तों हम। Swipe up. Swipe Score up. 88.5. Swipe backward. बैकवर्ड करेंगे, Swipe forward. फॉरवर्ड करेंगे, Swipe Score down. 93. स्वाइप डाउन करेंगे, Swipe backward. बैकवर्ड करेंगे, Swipe Score forward. 96. स्वाइप फॉरवर्ड करेंगे, Swipe backward. बैकवर्ड करेंगे। हमारा टाइम वेस्ट टाइम होने वाला है दोस्तों। जीत गए हम। Advancing to level 2. देखिए अब हमें लेवल 2 खेलने का बोल रहे हैं, Congratulations on your amazing victory. लेकिन हम Score इतने लेवल खेल के बताएंगे। 100.5. और लेवल 2 में ये होता है कि स्कोर अप बोला 2 बार बोलता है वो, एक बार स्कोर अप, जैसे कुछ भी उसके जो गेम के लिए गेम में जो बोलेगा वहीं पर इसमें भी है, स्कोर अप स्कोर डाउन, जो भी ऐसे 2 बार बोलता है तो अपनों को 2 बार स्वाइप करना पड़ता है। ऐसे लेवल 2 में ऐसा होता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होंगी और कमेंट में ज़रूर बताना आज की इस वीडियो हम आपको कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। और गेम कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। काफ़ी अच्छा सा गेम है दोस्तों ये। अभी इसमें साउंड भी है लेकिन अभी हमारे साउंड बंद है ज़रा, तो म्यूज़िक की साउंड भी बजती है इसमें, है ना। और भी ऐप में फ्यूचर है, इस पर हम वीडियो ज़रूर लाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएंगी। मैं था इमरान, मिलूँगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। थैंक यू।